देखते रहिए आपका अपना न्यूज एक्सप्रेस। आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस। सबसे पहले सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए आपके मोबाइल पर ताजा खबरें, बढ़ते प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। नागौर से युवक का अपहरण कर अजमेर पहुंचे युवक को पुलिस ने किया गिरफ्तार। नागौर से युवक का अपहरण कर फरार 5 व्यक्तियों को अजमेर पुलिस ने फिल्मी स्टाइल में MDS चौराहे पर पकड़ा और आरोपियों से अपहरण के इस्तेमाल की गई गाड़ी भी जब्त की। नागौर से युवक का अपहरण कर अजमेर पहुंचे युवक ने पुलिस ने किया गिरफ्तार। आज शाम को नागौर जिले के कुनकुना थाना क्षेत्र में डसाना खुर्द से एक मुकेश नाम के युवक के किडनैपिंग की सूचना थाने पर प्राप्त हुई, जिस पर जिला नागौर में सीकर, अजमेर, जयपुर ग्रामीण इन जिलों में संघन नाकाबंदी कराई गई। हमारे पास इनपुट थे, उसके आधार पर अजमेर साइड में मूवमेंट था तो पीछा कर रही थी हमारी टीमें। रूपनगढ़ के आसपास एक पेट्रोल पंप पर पेट्रोल भराने के टाइम प्राइवेट व्यक्ति द्वारा शक होने पर इनकी गाड़ी का पीछा किया गया। नैनूराम जाट नाम से कोई व्यक्ति था, उसने अपनी गाड़ी और 3-4 और गाड़ियां साथ लेकर इसका पीछा किया और पुलिस को सूचना दी। जिला अजमेर में पहले से ही नाकाबंदी थी क्योंकि इस साइड में मूवमेंट की सूचना दी, तो यहाँ पर जिला पुलिस द्वारा MDS चौराहा पर नाकाबंदी करते हुए इसको राउंड अप किया। 5 व्यक्ति हैं, कैंपर गाड़ी है। जो पीड़ित था उसको रूपनगढ़ और काली डूंगरी के बीच में इन्होंने कहीं पटका तो उसको भी रिकवर किया है सकुशल। उन 5 आरोपियों को राउंड अप किया है, गाड़ी भी बरामद की है, आगे इन्वेस्टिगेशन किया जाएगा। कारण क्या रहा अपहरण करने का? अभी ये तफ्तीश का विषय है। मोटा मोटा इनकी आपस में कोई रंजिश है जो अभी अनुसंधान से सामने है। शराब कारोबारी है दोनों या कारोबारी टाइप की चीज़ तो नहीं है, लेकिन इनके वहाँ शॉप्स हैं, पहले की इनकी रंजिश है काफ़ी दिनों से। तो किसी तरह की फायरिंग की घटना भी अभी ऐसी कोई चीज़ वहाँ पर जहाँ किडनैपिंग हुआ वहाँ पर ऐसी चीज़ नहीं है। तफ्तीश में ये चीज़ जांच का विषय होगा। परिवादी कौन है सर? परिवादी मुकेश के परिजनों ने रिपोर्ट की है, जिस पर कुनकुना थाने में 99/22 का मुकदमा दर्ज हुआ है, जिसकी तफ्तीश की जाए। सर जो 5 आरोपी डिटेन किए आपने वो कहाँ के हैं? 4 इसमें नागौर के हैं, एक अभी प्राइमा फेसी ज्ञात हुआ है, वो रानोली का है। कृष्णगंज थाना क्षेत्र में ऑनलाइन खरीदारी को लेकर धोखाधड़ी का मामला दर्ज, पुलिस कर रही है मामले की जांच। कृष्णगंज थाना क्षेत्र में ऑनलाइन लाखों रुपए की ठगी का मामला सामने आया, पुलिस कर रही है मामले की जांच। किस तरीके से? ये एक परिवादिया है निशा अलवानी, वाइफ ऑफ हरीश अलवानी। एड्रेस है इनका वैशाली नगर के रहने वाले हैं। इनके एक दोस्त हैं नीदरलैंड में, उन्होंने एक गिफ्ट भिजवाया इनके लिए, जन्मदिन के ऊपर एक गिफ्ट भिजवाया। ऐसा इनके पास एक फ़ोन आया है। अब सामान में क्या था, ये सिगरेट था, ये बताया नहीं गया, तो इन्होंने भी ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। तो दिल्ली एयरपोर्ट से जो कोरियर सर्विस है वहाँ से फ़ोन आया कि आपके नाम से एक कोरियर आया है, जिसमें करीब 35,500 रुपये तो यूरो नगद हैं और 12,800 रुपये के गहने हैं, कपड़े, जेवरात, लैपटॉप और काफ़ी सामान है। तो एक लड़की का फ़ोन आया, ममता नामक लड़की है, तो क्लियरेंस डिपार्टमेंट में है दिल्ली में, वहाँ से एयरपोर्ट से फ़ोन आया कि आपका ये गिफ्ट आपको क्लियर करवाना है, तो आप क्लियर करवाने के लिए 81,800 रुपये हमारे इस खाते में ट्रांसफ़र करें। इनको मालूम था, इनके जानकार थे, दोस्त थे, तो ये विश्वास था कि गिफ्ट आया होगा और सामान भी काफ़ी महंगा है, तो इन्होंने 81,800 रुपये जमा करा दिए। फिर उन्होंने वापस फ़ोन आया वहीं से ममता नामक लड़की का कि जो नकदी आई है उसके क्लियरेंस के लिए आपको करीब 2,56,000 रुपये और जमा कराने होंगे जब आपका ये क्लियर होगा गिफ्ट। इन्होंने विश्वास में वापस जमा करा दिए। फिर वापस फ़ोन आया कि 1,35,300 रुपये और जमा कराओ, वो भी करवा दिए। फिर इन्होंने बोला कि सामान काफ़ी कॉस्टली महंगा है और ये क्लियर नहीं हो पा रहा है, तो इसकी कीमत करीब 5 लाख रुपये आप और जमा कराइए। अब इन्होंने कहा कि 5 लाख तो नहीं, मैं 2.5 करवा देती हूँ। विश्वास में लेके इन्होंने 2.5 और जमा करवा दिए, 2.5 लाख फिर जमा करा दिए। अब उसके बाद भी इनका पार्सल नहीं आया, क्लियर नहीं हुआ,
तो इन्होंने कहा कि ऐसा करो, मेरा पार्सल, उस ममता नामक लड़की ने राय दी कि अब जमा नहीं कराओ तो आप अपना पार्सल रिटर्न करवा दो। तो ये एग्री हो गया कि रिटर्न कर दो। बोले रिटर्न करने के लिए भी 47,900 रुपये लगेंगे। तो ये विश्वास में आ गए, इन्होंने 47,900 रुपये फिर जमा करवा दिए रिटर्न करवाने के लिए। फिर उसके बाद उन्होंने बोला कि अब इस सामान का इंश्योरेंस और होना बाकी है, तो 22,200 रुपये इंश्योरेंस के और जमा करा। फिर ये बातों में आके इन्होंने ये राशि भी जमा करा। लगभग टोटल कितना अमाउंट? इस तरीके से इनके करीब 5-6 लाख रुपए इन्होंने उस एक पोल पे जमा करा दिए। और ये कंप्लेंट इन्होंने कल जमा कराई है। और अब उस कंपनी से, जिस नंबर से इनके पास कॉल आया, जिस अकाउंट में इन्होंने पैसा कराया, ममता नाम की लड़की ने बात करी, अब वो उनसे फ़ोन भी नहीं उठा रही है, न कोई बातचीत हो रही है। और 1-2 बार दिन को झांसा दिया कि 2-3 दिन में क्लियर हो जाएगा। तो न तो इनका पार्सल आया न रिटर्न हुआ। क्या मानते हो इसके साथ धोखाधड़ी हुई है? इनके साथ ये धोखाधड़ी हुई है। फैमिली कोर्ट में आरोपी पक्ष और अधिवक्ता के बीच में हुई झड़प। अजमेर फैमिली कोर्ट में मंगलवार को एक मुकदमे में सुनवाई के दौरान आरोपी पक्ष और अधिवक्ता में आपसी कहासुनी के दौरान झड़प हो गई। मामले की सूचना मिलते ही उत्तर पुलिस उप अधीक्षक छवि शर्मा मैं जाता मौके पर पहुंची। जी, अभी ऐसे सूचना मिली थी कि यहाँ पर कोई आरोपी पक्ष, जो जिरह चल रही थी कोर्ट में, उसमें आरोपी पक्ष प्लस कोई वकील साहब, इनमें आपस में कोई झड़प और कोई बात को लेके झगड़ा हो गया। इसलिए हम लोग यहाँ भीड़ इकट्ठी हो गई, इसलिए हम लोग यहाँ पर आए। तो अभी बात हुई मैम, क्या है, सुलह होगा? अभी कोई फोन आई थी कि का मुकदमा चल रहा था, उसकी जिरह के दौरान। भारतीय विजयवर्गीय महिला मंडल द्वारा फायसागर रोड के आसपास के क्षेत्र में पक्षियों के लिए पीने के पानी हेतु परिंदों का वितरण किया गया। विजयवर्गीय महिला मंडल द्वारा फायसागर रोड एवं आसपास के क्षेत्रवासियों एवं आमजन को पक्षियों के लिए पीने के लिए पानी भरने हेतु परिंदे रखे गए, साथ ही वितरित किए गए। गर्मी के आगमन के साथ ही बढ़ते तापमान से आमजन के साथ साथ पशु पक्षियों को भी त्रस्त कर दिया है। ऐसे में वो पक्षियों के लिए पीने के पानी की समस्याएं आ गई है। इसके लिए आमजन को जागरूकता कर और उनके पीने की महिला मंडल की शाखा की तरफ से आज यहाँ फायसागर अजमेर रोड पर परिंदे पानी, पक्षियों को पानी पिलाने के लिए परिंदे बांटे गए, ताकि पक्षियों को दाना पानी मिलता रहे गर्मी को देखते हुए। नाम आपका? ममता विजय, मैं कोटा से हूँ। ममता विजय। ग्राम मजीठिया पंचायत समिति भावता के ग्रामीणों में टूटी पुलिया निर्माण की मांग को लेकर कलेक्टर को सौंपा ज्ञापन। भावता जिला अजमेर से आए ग्रामीणों ने टूटी पुलिया निर्माण की मांग को लेकर अजमेर जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपकर गांव के दोनों ओर खेत खलिहान में जाने के लिए एकमात्र पुलिया के टूट जाने से ग्रामीणों को हो रही परेशानी से अवगत कराया और तुरंत निस्तारण। हमारी मांगे पुलिया का निर्माण, पुलिया का निर्माण। कर रहा पुलिया का हमारी मांगे, हमारी मांगे सोता प्रशासन, सोता प्रशासन हमारी मांगे, हमारी मांगे। आज ग्राम भावता में मेजित्या ग्राम में एक पुलिया टूट गई थी गत वर्ष। उसके निर्माण के लिए हम काफ़ी टाइम से कलेक्टर साहब के, सीओ साहब के, प्रशासन से बहुत ज़्यादा मांग कर रहे हैं, क्योंकि गांव के उस साइड में खेत खलिहान सब हैं, पहाड़ी पे गांव है, बीच में नदी पड़ती है, तो उससे क्या आने जाने में बहुत तकलीफ़ होती है। गांव इंसानों को मवेशी भी गांव के पार जा नहीं सकते। इसलिए प्रशासन से हम जल्द से जल्द इस समस्या का निदान और पुलिया का निर्माण चालू हो जाए, उसके लिए मांग करते हैं। अगर ये प्रशासन सुनवाई नहीं करता है तो हम उग्र आंदोलन करेंगे, कलेक्टर का घेराव करेंगे। आज तो प्रमुख लोग आए हैं, इससे सैकड़ों की संख्या में हम यहाँ आके प्रदर्शन करेंगे। अगर यहाँ कलेक्टर साहब हमारी बात नहीं मानेंगे तो हम सीएम साहब के पास जाएंगे। जल्द से जल्द ये पुलिया का निर्माण नहीं हुआ
तो कोई जनहानि होने की आशंका है। जल्द से जल्द प्रशासन से निवेदन करता हूँ इस पुलिया का निर्माण कराएं। बारिश आने वाली है, बारिश आते ही तो फिर परेशानी है, क्योंकि ग्रामीण इधर आ नहीं सकते, जानवर आ नहीं सकते। 8 महीने के लिए रास्ता ब्लॉक हो जाएगा, इसलिए बहुत बड़ी समस्या है। मेरा नाम महेश गुजर। ले जा नहीं सकते हैं, वो डिलीवरी हो जाती तो ले जा बावता मेजित्या से। राजस्थान बेरोजगार कला शिक्षक अभ्यर्थी अजमेर के बेरोजगार अभ्यर्थियों ने संगीत कला, चित्रकला, मूर्ति कला की भर्ती निकालने की मांग को लेकर जिला कलेक्टर अंशदीप को मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के नाम ज्ञापन सौंपा। राजस्थान बेरोजगार कला शिक्षक अभ्यर्थी अजमेर इकाई के बेरोजगार अभ्यर्थियों ने संगीत कला, चित्रकला, मूर्ति कला की भर्तियां निकालने की मांग के चलते मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के नाम अजमेर जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन की जानकारी देते हुए बेरोजगार अभ्यर्थी मनीष दग्दी ने बताया कि काफी समय से राज्य सरकार द्वारा कलाकारों के लिए 2 पद सृजन के लिए कोई भर्तियां नहीं निकाली जा रही। बीते लंबे समय से संगीत कला, चित्रकला, मूर्ति कला के कलाकार बेरोजगारी एवं कला शिक्षा के जो बेरोजगार विद्यार्थी हैं उनके लिए हमने ज्ञापन भेजा है कि जल्दी से जल्द न्यू पद जो है सृजित की जाए और जो पद खाली हैं उसे भरे जाएं, ताकि बच्चों को संगीत की शिक्षा मिल सके। और बच्चे जो आजकल तनाव में हैं, जिसके कारण बच्चे सुसाइड कर रहे हैं, तो वो सुसाइड जो तनाव का कारण होता जा रहा है वो उससे बाहर निकले और बच्चों को संगीत की शिक्षा मिले आगे और पद सृजित हो। आपका नाम? मनीष दग्दी। ब्राह्मण समाज के संगठनों द्वारा जिला कलेक्टर को मुख्यमंत्री गहलोत और राजस्थान विप्र कल्याण बोर्ड के नवनियुक्त अध्यक्ष के नाम ज्ञापन सौंपा। मंदिर मठों के पुजारियों, कर्मकांड से जुड़े अन्यों के साथ सेवादारों आदि के राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना और अन्य सरकारी लाभ दिलाने हेतु ब्राह्मण समाज के विभिन्न संगठनों की ओर से मंगलवार को जिला कलेक्टर को मुख्यमंत्री गहलोत और राजस्थान विप्र कल्याण बोर्ड के नवनियुक्त अध्यक्ष के नाम पुजारी पंडे हैं और जो पुरोहितगिरी करते हैं, उन ब्राह्मण परिवारों को खाद्य सुरक्षा से जोड़ा जाए। साथ में हमारी मांग ये भी है, जो आज राज्य सरकार ने विप्र कल्याण बोर्ड का गठन किया है, आधी अधूरी ऐसो सुविधाओं के साथ पूरे उनको आज़ादी दी जाए विप्र कल्याण बोर्ड को, ताकि वो सर्वे करा सके और उनको उचित लाभ दिला सके। नियमित खबरों को देखने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज। आपके यूट्यूब न्यूज चैनल को भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा, तब तक के लिए इजाजत। मिलते हैं कल नए ताजे बुलेटिन के साथ।